बड़ जंगल रे दुईटी झिंटिका रहुथिले। सेमाने दुई जण स्वामी स्त्री दुई जण बहुत खुशी रे रहुथिले। दुई जण जंगल को खाद्य पाई गले। तांको सांग मानंक साथी रे जांती। झिंटिका मानंकर गोटे ग्रुप थिला। समस्ते खाद्य पाई एका सांगरे जांती। तांको जंगल रे गोटे शिकारी पक्षी रहुथाए। झिंटिका मानंकु खाइबाकु इच्छा करे, किंतु समस्ते एकाठी थांती। सेथिपाई शिकारी पक्षी सेमानंकु खाई पारे नाही। थरे झिंटिकार गोटिए गोड़ भांगी जाइथिला। से खाद्य पाई जाई पारु नथिला। झिंटिकार स्त्री कुहे, तमे खाद्य पाई तो जाई पारिबो नाही। आम सांग माने जल्दी जल्दी डेईकी पळेइबे आउ आम दुई जण को छाड़ी देबे। गोटिए काम कर, तमे आज खाद्य पाई जाई पारिबो नाही। मु तम पाई भल भल खाद्य आनी देबी, किंतु मु दिन जाक एठी एकुटिया कोन करिबे। तमे मध्य मोरी साथी रे रही जाओ ना, किंतु मु तम सांगरे रहिले आम पाई खाद्य के आनी देबो। सेथिपाई तमे एठी थाओ, मु जाउची। तम पाई आउ मोरी पाई किछि खाद्य धरिकी आसीबी। ताहापरे झिंटिकार स्त्री तांको सांग मानंक सहित जंगल को चलीगला खाद्य पाई। एमिति दिन जाक समस्ते खाद्य खाई किछि खाद्य धरिकी चली आसंती। एमिति किछि दिन बीती जाए। झिंटिकार गोड़ धीरे धीरे भल होई आसे। झिंटिका एकुटिया थाए। तार स्त्री तारी पाई खाद्य धरिकी आसे। अरे तमे आसीगल, मते बहुत जोरे भोक लागुथिला। एकुटिया घरे रहिबा बहुत कष्ट। किंतु तम गोड़ भल हेले आमे सांग होइकी जिबा। बास आउ किछि दिन परे तो तम गोड़ भल होई जिवो। तमे खाद्य जल्दी खाई दियो। झिंटिकार स्त्री खाद्य पाई बाहर को जिबाकु बाहारे, किंतु झिंटिका बहुत जिद करे। अरे मोरी गोड़ ठीक होई गलानी। मु एकुटिया एठी रही रही बोर होई सारिलिनी। मु आज तम साथी रे जिबी बाहर को। एमिति बहुत जिद करी तांको सांग मानक सहित खाद्य खाइबा पाई चली जाए। झिंटिकार गोड़ पूरा ठीक होई न थाए। सी डेईबारे टिके कष्ट हेउथाए। शिकारी पक्षीर नजर सेही पछरे जाउथिबा झिंटिका उपरे पड़िला। अरे बाह, आज ताहले गोटिए झिंटिका खाइबाकू मिलिबो। एमिति कही शिकारी पक्षी सेही झिंटिका आड़कू चलिला। किंतु झिंटिकार स्त्री सेही पक्षी को देखि दिए। सीए सबु झिंटिका मानक कानरे एही कथा पकाई दिए। सबु झिंटिका माने सेही पक्षी आड़कू डेईबाकू लागिले। शिकारी पक्षी डरिके चली जाए। सबु झिंटिका बहुत खुशी होई जानती। एहीपरी नुआ नुआ वीडियो देखिया पाई आम ओडिया कार्टून बार चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करंतु एवं नुआ नुआ वीडियो देखुथांतु। जंगल रे गोटिए पिंपुड़ी रहुथाए। तार माँ न थाए। तार गोटिए साबत माँ थाए आउ तार बापा मध्य थाए। किंतु दुई जण तांको पुओ को किछि खाद्य दियंती नाही। भल मध्य पाआंती नाही।
ଥରେ ପିମ୍ପୁଡ଼ି ତାର ମା ପାଖକୁ ଯାଏ। ମା ମୋତେ ଭୋକ ଲାଗିଲାଣି, ମୋତେ କିଛି ଖାଇବାକୁ ଦିଅନ୍ତୁ। ଆରେ ତୁ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ମୋର ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବୁନି, ମୁଁ ତତେ କେତେ ଥର କହିବି। ତୁ ଯା ଏଠାରୁ, ଆମେ ଖାଇସାରିଲେ ତୁ ବଳିଥିବା ଖାଦ୍ୟ ଖାଇବୁ। ଏବେ ଯା ଏଠାରୁ। ମା ଏମିତି କୁହନି। ମା, ମୁଁ କ'ଣ ଭୁଲ କରିଛି ଯେ ତମେ ମୋତେ ଏତେ ଘୃଣା କରୁଛ? ମୋତେ ତ ଜୋରରେ ଭୋକ ଲାଗିଲାଣି, ସେଥିପାଇଁ ତମ ପାଖକୁ ଆସି ତମକୁ ମୁଁ ଖାଦ୍ୟ ମାଗୁଛି। ଚାଲିଯା ଏଠାରୁ, ନହେଲେ ପାହାରେ ଦେବି। ଏମିତି ଶୁଣି ପିମ୍ପୁଡ଼ି ମନ ଦୁଃଖରେ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଗଛ ତଳେ ବସିଯାଏ। ସମସ୍ତେ ଖାଇସାରିବା ପରେ ସିଏ ଆସି କିଛି ଖାଦ୍ୟ ଖାଏ। ଆରେ ଖାଇସାରିବା ପରେ ଏହିସବୁ ବାସନ ମାଜିଦେବୁ, ମୁଁ ଚାଲିଲି ଶୋଇବା ପାଇଁ। ପିମ୍ପୁଡ଼ି ସେସବୁ ଖାଦ୍ୟ ଖାଇଯାଇ ଘରର ସବୁ କାମ କରେ। ଏମିତି ଦୁଇଜଣ ବହୁତ କଷ୍ଟ ଦିଅନ୍ତି। ଏମିତି କିଛି ଦିନ ବିତିଯାଏ। ପିମ୍ପୁଡ଼ି ଜଙ୍ଗଲକୁ ଚାଲିଯାଏ। ଜଙ୍ଗଲରୁ ଖାଦ୍ୟ ଖୋଜିକି ଖାଏ, ଆଉ ଆରାମସେ ରୁହେ। ପିମ୍ପୁଡ଼ିର ପାଖକୁ ଗୋଟିଏ ଝିଣ୍ଟିକା ଆସେ। ଆରେ ତମେ କେଉଁ ଜଙ୍ଗଲରୁ ଆସିଛ? ମୁଁ ଜାଣିନି, ମୋର ମନେ ନାହିଁ। ପିମ୍ପୁଡ଼ି ଜାଣିକି କିଛି କୁହେ ନାହିଁ। ସେଇ ଝିଣ୍ଟିକା ଓ ପିମ୍ପୁଡ଼ି ଦୁଇଜଣ ସାଙ୍ଗ ହୁଅନ୍ତି। ଝିଣ୍ଟିକା ପାଖରେ ପିମ୍ପୁଡ଼ି ରୁହେ। ଝିଣ୍ଟିକା ଆଉ ପିମ୍ପୁଡ଼ି ଭଲ ଭଲ ଖାଦ୍ୟ ଖାଆନ୍ତି। ଏହିପରି ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମ ଓଡ଼ିଆ କାର୍ଟୁନ ବା ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଆଣ୍ଡ ସେୟାର କରନ୍ତୁ ଓ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଥାନ୍ତୁ।